तो मैडम मैडम आपकी ना साड़ी आ रही नीचे, साड़ी आपकी ना साड़ी फंस रही है टायर में। मैं कह रहा हूँ टायर में साड़ी फंस रही है आपकी। आप अरे नंबर नहीं मांग रहा मैडम, आपकी साड़ी आ रही है। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। अरे मैडम आपकी ना अरे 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 उधर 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 अरे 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 यार उधर उधर अरे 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 यार अरे शिट भाई लगी आगे स्वाद भाई। अरे भाई ये बोल रहा हूँ साड़ी पूरी अटक गई भाई साड़ी, वो देखो। अरे रुको रुको, ओ माय गॉड। अरे यार आपने, अरे कोई नहीं पीछे करो, आपने बताया नहीं। कोई नहीं लगी तो नहीं ना आपके? लगी, छोड़ो हटाओ यार, मेरी बनारस की शादी थी यार। अरे अरे यार आपको यार साड़ी खराब